1 second, 1 stop. This is the safe practice of कपालभाति प्राणायाम. कुछ लोगों ने योग के संदर्भ में, प्राणायाम के संदर्भ में भी भ्रांतियां फैलाई कि जिनको हाइपरटेंशन है, जिनको एंजाइटी रहती है, उनको कपालभाति नहीं करना. हमारी डॉक्टर सरलेट एलिस जो पिछले 30 वर्षों से ज़्यादा समय से योग के ऊपर साइंटिफिक रिसर्च कर रहे हैं, हमने एक योग की क्रिया पर कि एक बार श्वास लेते हैं, छोड़ते हैं, इसका क्या असर होता है. 1 मिनट करते हैं, 5 मिनट करते हैं, 10-15 मिनट करते हैं तो क्या असर होता है. एक बार कपालभाति करते हैं, इसका क्या असर होता है. फिर 5 मिनट कपालभाति करते हैं, 1 सेकंड में 1 बार करते हैं, या 1 सेकंड में 2 बार करते हैं, या 1 सेकंड